Welcome to my YouTube channel Blind Tech India. Please subscribe the channel and also press the bell icon if you are regular updates on my channel. Tutorial start now. Home. D10:20 Video. हेलो गाइस, वेरी वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ब्लाइंड टेक इंडिया। दोस्तों, मेरा नाम है कृष्णा और आज मैं आपके लिए बड़ी अच्छी वीडियो लाया हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि हम टॉकबैक के साथ स्क्रीन लॉक पासवर्ड एंड देन फिंगरप्रिंट कैसे यूज़ कर सकते हैं। मतलब फिंगरप्रिंट और पासवर्ड, ओके, डिवाइस को अनलॉक करने के लिए ये फीचर हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो अंदर बड़ा नहीं करेंगे। दोस्तों, मैं आपसे एक बात बोलता हूँ कि आप हमारे यूट्यूब चैनल ब्लाइंड टेक इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए और इसकी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं खोलूँगा अपनी सेटिंग्स। Home. Page 1. Page 2. Me. Share 2. Me. More. Setting. ये आया सेटिंग्स। Bluetooth. First. This. Whoa. Theme. Sound and light. Sys. Locks. ये आया लॉक स्क्रीन पासवर्ड में। Back. Locked. Face open. Parents and हमें यहाँ है लॉक स्क्रीन एंड पासवर्ड में। इसमें मैंने लॉक स्क्रीन एंड पासवर्ड खोल दिया है। सेटिंग में पहले आप जाएंगे, locks. फिर यहाँ ऑप्शन आता है, Lock screen and password. यहाँ टिक करेंगे। Back. Lock. Face. Add face. Screen lock. Set screen lock. Password has been turned off. अब यहाँ आएंगे सेट to activate स्क्रीन it. लॉक पासवर्ड हैज टर्न ऑफ। यहाँ पे डबल टच करना है। Back. Screen. Pattern. Pin. Password. Enter 4 or more. यहाँ तीन चीज़ें हैं, पैटर्न, पिन और पासवर्ड। सो मैं पिन करता हूँ, आप की जो इच्छा हो वो कर सकते हैं। Pin. Enter 4-16 numbers to unlock device. ये बोल रहा है पिन Tap to एंटर द activate. 4 to 16 डिजिट, मतलब आप 4 से लेके 16 अंकों तक का इसमें पिन डाल सकते हैं। तो मैं 4 अंकों, तो मैं चलिए पहले पिन पे चलता हूँ। Remember your lock screen password. If you forget it, you will have to erase all data on your device, including photos and contacts, and then set a new one. यहाँ बोल रहा है कि अगर आप पासवर्ड भूल गए तो आपको अपना फ़ोन रीसेट करना पड़ेगा। सो Not now, but got it. Button. यहाँ हमें गाइड करना है। Tap to activate. ओके, Showing numeric password keyboard. Editing password. अभी पासवर्ड मांग रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे मैं पासवर्ड दे रहा हूँ। जैसे मैं दे रहा हूँ अभी 0000। 5 0 5 8 home 0 8 8 home delete end of field delete 8 0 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 मैंने end of इसमें 4 टाइम 0 डाल दिया है। show password in 0 0 0 0 end of अब field नेक्स्ट करते हैं, remember your cancel continue button सॉरी कंटिन्यू पे करते हैं। confirm your pin showing back setting editing show pass showing 9 full stop 8 0 0 full stop 0 8 8 comma 7 comma full stop delete enter delete end of 8 0 0 show editing password 0 0 end of field 00 9 8 0 0 8 0 0 अब हमने यहाँ पे कंफर्म के लिए भी डाल दिया है। तो हम नेक्स्ट करेंगे। show remember cancel okay ओके कर दिया। add your fingerprint to unlock your device with it ये देखिए फिंगरप्रिंट का ऑप्शन नहीं दे दिया इन्होंने, cancel add हमें ऐड पे करना है। cancel add your place your finger on the sensor ये बोला है प्लेस योर फिंगर ऑन द सेंसर, तो आपको सेंसर पे उंगली रखनी है, फिंगर मतलब फिंगर अपना रखना है। तो मैं रखता हूँ। put your finger on the sensor and lift after you feel a vibration चलो put your finger on the sensor and lift after you feel a vibration ये कर दिया। put your finger on the sensor and lift after you feel a vibration अब आपको फिंगरप्रिंट सेंसर से उंगली वेरीफाई करनी है, फिंगरप्रिंट अपना मतलब बनाना है। तो मैं तो मैं फिंगरप्रिंट इसको बनाता हूँ। added पूरा एडिट सक्सेसफुली, अब ऐड हो चुका है। done डन। back but manage fingerprint finger home अब देखते हैं पासवर्ड मतलब फिंगरप्रिंट खुल रहा है कि नहीं page खुल रहा 1 है। 8 तो मैं अपनी Google स्क्रीन लॉक करता हूँ।
Battery 73%. 73. Google. देखिए अनलॉक हो चुका है। इसने बोला नहीं क्योंकि हमारा टॉकबैक अनेबल है। Swipe up to unlock. और स्वाइप अप टू अनलॉक। अब यहाँ पे हम डालते हैं फिंगरप्रिंट। ये देखिए Google. ले लिया। और ऐसे आप कर सकते हैं। तो बताइएगा आपको यह वीडियो कैसा लगा और Quick settings. Collapse. Auto brightness. Off. हमारी- Today colon 2. हमारी वीडियो को Back. लाइक Quick जरूर settings. कीजिएगा और बताना वीडियो अच्छी लगी हो। ओके, Collapsed. WhatsApp. 730. देखते रहिए 2 more Blind Tech India। Collapsed. Action.